दिल्ली में NH-48 पर 2 किलोमीटर लंबा जाम। एमपी में भारी बारिश से शहडोल रेलवे स्टेशन में पानी भरा। देश भर में मानसून पूरी तरह से एक्टिव हो गया है। सोमवार को देश भर के सभी राज्यों में बारिश जारी है। दिल्ली के NH-48 पर कई जगहों पर 2-2 किलोमीटर लंबा जाम लगा है। गाड़ियां घंटों से फंसी हुई है। पहाड़ी राज्य उत्तराखंड में तेज बारिश जारी है और इसके चलते बद्रीनाथ मार्ग पर कई जगहों पर बंद है। आप देख रहे हैं BSG न्यूज। और हाँ, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें।